तो भाई जिस दिन का आपसे इंतजार था वो भाई घड़ी समाप्त हो चुकी है, वो समय समाप्त हो चुका है। और भाई अपने स्वराज का दिलों का धड़कन का भाई प्यारे ट्रैक्टर का ठीक है इंजन मिल चुका है। और भाई आज जाने लग रहे भाई, फिलहाल न्यू लाइट पे काम कर रहे थे और इंजन के फोटो आ गए थे। मैंने भाई को बोल रखा था कि इंजन आए तो फोटो भेज देना। इंजन भाई धमाकेदार मजेदार जबरदस्त इंजन आ चुका है। और भाई स्वराज पलटते ही सिस्टम उठा देगा सिस्टम। तो भाई चलते हैं गाड़ी लेके, जस्ट में सारे काम छोड़ के सबसे पहले हमारा प्यारा स्वराज। और काफी टाइम हो गए, मन में लग रहा है स्वराज वो काम बना भाई, ऐसा अजीब सा फील हो रहा है स्वराज देख देख ना, दुख सा फील होना क्या भाई, अब इस ट्रैक्टर में काम नहीं कर रहे यार, दुख होने लग गया। तो भाई जाने लग रहा। और भाई कितने का इंजन आ जाओ, आज इंजन लेके आऊंगा। और इंजन भगवान करा बस अंदर से खराब ना हो। हर बार दिक्कत क्या हो भाई, इंजन लेके आए सबसे अलग था, अंदर से खराब मिला। अब एक बार फिर इंजन देखने के लिए गए, वहां पे अच्छा नहीं मिला। अब इंजन फोटो आए, बाहर से कंडीशन अच्छी है, इंजन बहुत ही अच्छा है, यूनिक इंजन है, कहीं कहीं पे इंजन मिलते हैं। तो भाई दिक्कत ये है, अगला बोल रहा है कि भाई स्टार्ट इंजन है, स्टार्ट इंजन होगा तो भाई साथ में ले आओगे। भगवान करा इंजन स्टार्ट ही हो भाई, कुछ दिक्कत ना हो, क्योंकि भाई मेरे को दिल्ली जाना पड़ता है, कभी पंजाब जाना पड़ता है, कभी कहीं और जाना पड़ता है। तो भाई परेशान हो लिया। आज इंजन मिल जाए, पैसों की कोई दिक्कत नहीं है, कम बत्ती कर ले आओगे, पर स्वराज का इंजन मिल जाओ। और इंजन मिल गया बस मार्केट में स्वराज स्वराज कर दो, स्वराज स्वराज बने रहो वीडियो में। चलते हैं भाई, लो भाई जाने लग रहे 20 किलोमीटर रह गया। मौसम भी बढ़िया है यार, एक नंबर लिया और तूफान आ गया और हम भी पहुंच गए भाई। अब देखते हैं अपना जागन थोड़ा सा मिलना है और इंजन देखते हैं। स्टार्ट करेंगे भाई थोड़ी देर में। मौसम के हिसाब से कोल्ड ड्रिंक चल रही और इंजन के हिसाब से चिप्स चल रही। इंजन कर ले सिलेक्ट तो भाई, और अब स्टार्ट और कर देख ले, स्टार्ट हो गया तो इसको लेकर चलेंगे फिर। उठा भाई और उठा रहे भाई और उठा रहे रख दिया भाई इंजन, और इंजन पहुंच जाएगा हमारे पास सुबह। और अब चलते हैं हम भी घर पे, सुबह इंजन पहुंच जाएगा। और
जैसे बिस्कुट लगाऊंगा आगे वेट पर ट्रैक्टर के अलग अलग करने जो सेबास्टर हुआ उस पर उसके साल तक वेट देख लेंगे। तो फिलहाल इस रेडिएटर वगैरह सारी फिटिंग खोल लें, चूल्हा उतार लें और तो काम स्टार्ट कर दिया। इस पर नया ट्रैक्टर हो लिया, अभी जितना 2-4 दिन नया रह लिया क्योंकि इसमें सारे बना दी पड़ेगा। साला कुछ फर्क लगा हम तो लगा देखिए स्पीड नहीं थी ज़्यादा। देखो भाई क्या लो रहा है इस ट्रक में, इस ट्रक में भाई ट्रैक्टर का रोया ट्राली चलाते हैं बड़े, और इस थार का देखो भाई कितना हो रहा। तो भाई बहुत ही तगड़ा ट्रक है यो, कितनी पीछे मिट्टी मार रही। आरपीएम पूरे पकड़ा रखे ने भी 4x2 है, 4x4 में से चलेगी भाई या तेरी बैठी बैठी आरामता है। ईटोगी बंद ना करिए, चीज हो जाएगी, भाग के तो उठ के जाओगे टोए में। चलो भी देखेंगे शिफ्ट के ले आऊंगेड़ा, शिफ्ट के ले आऊंगेड़ा मेरे के ऊपर खड़ी 1 मिनट 26 सेकंड 2 माइक्रो में ले आओ गया। वो बेट पे गोनी को दूसरी रील बनी एक बार रील देख आरामता है। ईटोगी बंद ना करिए, चीज हो जाएगी, भाग के तो उठ के जाओगे टोए में। चलो भी देखेंगे शिफ्ट के ले आऊंगेड़ा, शिफ्ट के ले आऊंगेड़ा मेरे के ऊपर खड़ी 1 मिनट 26 सेकंड 2 माइक्रो में ले आओ गया।
नहीं कुछ तेरी